तो नमस्कार दोस्तों, हम आ गए आपके अपने यूट्यूब चैनल नर्सिंग फार्मा में। हूँ आपका दोस्त विक्रम राठौर। तो आज की हम इस वीडियो में जानेंगे कि खांसी को जो खांसी सही करने का ट्रीटमेंट है वो क्या है, बेस्ट खांसी की सिरप क्या है। तो सबसे पहले तो खांसी दो प्रकार की होती है। एक तो पहली है सूखी खांसी और दूसरी जो खांसी रहती है वो है बलगम वाली खांसी। तो दोनों ही खांसी अलग अलग तरह से होती है। सूखी खांसी जो होती है वो जो आपको जो गले में दर्द होता है, वो जो आपका बलगम बाहर नहीं आता है। और बलगम वाली खांसी जो है आपको थोड़ी थोड़ी देर में खांसी चलती रहती है। तो आज हम जानेंगे कि इनके लिए क्या ट्रीटमेंट है, क्या इनके सिरप है, क्या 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 इनकी अच्छी सिरप कौन सी है। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आपकी बलगम वाली खांसी जो रहती है उसके लिए भी ट्रीटमेंट, और जो सूखी खांसी रहती है उसके लिए भी ट्रीटमेंट। और एक और जो आजकल के आजकल के पेशेंट मरीजों में ज़्यादा देखा गया है कि सुबह शाम ठंड के मौसम में सुबह शाम या रात को उनको ज़्यादा खांसी चलती है। तो वो जो रहती है उनको सूखी खांसी चलती है। ठंड के मौसम में जो सुबह शाम है और रात को ज़्यादा खांसी चलती है, उनको ठंड के मौसम में जो खांसी चलती है उसको उनको सूखी खांसी। तो आज हम उसका भी ट्रीटमेंट, उनकी भी सिरप जानेंगे आगे के वीडियो में। तो और कैसे पता करेंगे कि कौन सी खांसी के लिए कौन सी सिरप बेस्ट है। तो आज हम अच्छी ब्रांडेड जो कंपनियां जो रहती है जिनसे कफ हमेशा के लिए सही हो जाए, वो आज हम उन सिरप के बारे में बात करेंगे। तो आइए चले देखते हैं हम आगे अपना वीडियो। उससे पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते हैं आगे वीडियो। तो जो बलगम वाली खांसी जो रहती है और जो सूखी खांसी जो रहती है, तो पहली जो अपनी जो सिरप आती है वो आती है आस्थाकाइंड DX, जो आस्थाकाइंड LS। तो आस्थाकाइंड LS जो सिरप रहती है यह स्टार मैनकाइंड की रहती है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। यह बलगम वाली खांसी के लिए बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। यह जो सिरप रहती है इसको आप यह 100 ml में भी मिलती है और 60 ml में भी मिलती है। तो आप इसको सिरप को मेडिकल से ले सकते हो और एक एक ढक्कन सुबह शाम आप ले सकते हैं। और ये जो आस्थाकाइंड LS जो आती है ये शुगर फ्री भी रहती है, ये शुगर वाले मरीज को भी दे सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आस्थाकाइंड LS जो बलगम वाली खांसी के लिए है। अब हम दूसरी सिरप की जो बात करेंगे वो जो है टेस्क्यू DX। जो टेस्क्यू DX जो सिरप रहती है यह भी ब्लू क्रॉस जो फेमस ब्रांड है, फेमस कंपनी है मेडिकल में, वो इस कंपनी को वो इस सिरप को मैन्युफैक्चर करती है। तो टेस्क्यू DX जो है यह भी यह जो रहती है ये सूखी खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप है। सूखी खांसी के लिए यह बहुत अच्छी सिरप है। इसको भी आप सुबह शाम एक एक ढक्कन लगातार 4-5 दिन से ले सकते हैं, यह आपकी जो है खांसी सही कर देगा। और जो अगली जो सिरप आती है अपनी तीसरे नंबर पे ब्रोजेडेक्स। जो ब्रोजेडेक्स जो सिरप रहती है ये जो रहती है यह बलगम वाली खांसी के लिए, यह बलगम वाली खांसी के लिए आती है। और यह इसमें क्या है, टर्बुटालिन सल्फेट एंड ब्रोमोक्सिल HCl एंड गेफिशियन मेथड सिरप जो ये रहती है यह इसकी प्राइस बहुत हेवी रहती है पर इसका रिजल्ट उतना ही अच्छा है। यह सिरप भी बहुत अच्छी रहती है, 100 ml में आती है, 60 ml में भी यह भी अवेलेबल है। तो इसको भी आप, यह भी ये कंपनी ब्रांड अच्छी है, इसको भी आप ले सकते हैं। अगली जो अपने आती है चौथे नंबर पे वो आती है जेडेक्स। तो जेडेक्स जो आती है यह आती है सूखी खांसी के लिए। जो जेडेक्स रहती है ये सूखी खांसी के लिए एवं नॉर्मल सर्दी के लिए भी यह रहती है। यह भी बहुत अच्छी सिरप है। यह आपकी खांसी को बहुत जल्दी सही करने में यह इसका जो परिणाम है बहुत अच्छा है। मैंने पेशेंट के ऊपर देखा है, इसका परिणाम बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। अब इसके बाद जो अगली जो सिरप आती है वो है अपनी मैकबेरी XT। जो मैकबेरी XT जो सिरप आती है अपनी, जो मैकबेरी XT यह शुगर फ्री रहती है, यह शुगर वाले मरीज को भी दे सकते हैं। यह जो रहती है
जो मैकबेरी एक्सटी जो रहती है यह भी सूखी खांसी के लिए रहती है। तो इससे क्या है कि इसको लेने जो मैकबेरी आजकल जो मेडिकल पे बहुत अच्छी अवेलेबल मैकबेरी एक्सट्री जो सिरप रहती है, मैकबेरी बहुत ज़्यादा चल रही है आज, मैकबेरी बहुत ज़्यादा फेमस है आजकल जो रहती है। इसमें भी जो वही है एम्ब्रोक्सोल, सल्फेटनेन, फेनरामाइन, ग्लूटामाइन एंड मेंथुल, वही इसका ही फार्मूला वही रहता है जो ब्रोजेडेक्स में रहता है। इसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा है, तो इसको भी आप एक बार यूज़ करके देखिए। और जो अगली मैकबेरी में जो सिरप रहती है, मैकबेरी में बहुत सारी आती है। मैकबेरी एक्सटी जो रहती है वो शुगर वाले मरीज को दे सकते हैं, और जो प्लेन मैकबेरी जो आती है वह जो रहती है यह प्लेन मैकबेरी शुगर वाले मरीज को भी दे सकते हैं। ये प्लेन मैकबेरी जो सिरप रहती है यह कफ एंड कोल्ड के फार्मूला दोनों फार्मूले में आती है। ये कफ को रिलीफ करती है, एंटी एलर्जिक है, ये नसल को डाइजेस्ट करती है, जो नसों में दर्द रहता है उसको जो ये रहती है सही करने में इसका कार्य रहता है। तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो मैकबेरी डीएक्स जो आती है, मैकबेरी डीएक्स यह भी कफ के लिए बहुत अच्छी सिरप है जो। और इसके बाद जो सिरप आती है अपनी आस्थाकाइन डीएक्स, जो आस्थाकाइन डीएक्स रहती है इसको लाइफ स्टाइल मैनकाइंड बनाती है, और यह भी सूखी खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप है। अब इसके बाद वाली सिरप जो आती है रेस्पिरा, ये रेस्पिरा सिरप बहुत अच्छा रिजल्ट है। ये इसका लगभग आपको ये 27-28 रुपये में मिल जाएगी आपको। इसका पेमेंट भी कम लगता है आपको, इसका पैसे भी कम लगते हो, इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। इसके बाद जो अगली सिरप जो आती है अपनी कोरेक्स डीएस, यह भी आपको सूखी खांसी के लिए, इसका भी ये थोड़ी महंगी मिलती है पर इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। हालांकि जो आस्थाकाइन डीएक्स और कोरेक्स डीएस का रिजल्ट समान रहता है, दोनों एक दूसरे के विपरीत है, दोनों का रिजल्ट समान रहता है। और इसके बाद जो अगली जो आती है अपनी एमरोडिल एस, जो एमरोडिल एस जो सिरप आती है अपनी, यह जो सांस वाले मरीज जो रहते हैं उनको सांस के साथ में जो खांसी आती है, सांस के साथ में जो बलगम वाली खांसी जो आती है उसके लिए ये सिरप बहुत अच्छी है। इस सिरप को भी आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छी सिरप है ये सांस के लिए, जो सांस वाले जो पेशेंट रहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी सिरप है। इसके बाद जो अपनी लास्ट वाली जो सिरप आती है वो आती है अपनी बेनेड्रिल, जो बेनेड्रिल जो सिरप रहती है ये भी बहुत अच्छी है। यह भी सूखी खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप है, सूखी खांसी को जड़ से ख़त्म कर दे। तो मैंने आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा। जो भी मैंने बताया आपको ये वो सिरप बहुत अच्छी है, पर इनको लेने से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ले लें। वैसे मेरे हिसाब से आप मेडिकल से लाकर इनको यूज़ कर सकते हो। और मैंने ट्रीटमेंट बताया ये 16 साल से ऊपर के पेशेंट के लिए बताया है।